हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एंड्रॉयड गुरु में। और आज मैं आपको बताऊंगा कि रूबिक्स क्यूब को 1 मिनट के अंदर अंदर कैसे सॉल्व करते हैं। चलिए, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन पर टैप करें जिससे कि मेरा वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि रूबिक्स क्यूब को 2 मिनट में कैसे सॉल्व करते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ एक एल्गोरिथम आनी चाहिए और वो है ये RURIUI। बस अब आप इसी एल्गोरिथम को रिपीट करते रहें और आप देखेंगे कि रूबिक्स क्यूब पूरा सॉल्व हो जाता है। चलिए रिपीट करते हैं। ये देखिए, पूरा रूबिक्स क्यूब सॉल्व हो चुका है और इसको 1 मिनट भी नहीं लगा।